तो गाइज हमने और आपने आईफोन की आज तक नॉर्मली तो बहुत अनबॉक्सिंग देखी है, लेकिन गाइज आज हम पानी में आईफोन की अनबॉक्सिंग देखेंगे। तो लेकिन गाइज उससे पहले अगर आप मेरी वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करेंगे तो मेरे आपसे दुआ करूँगा कि मेरे हर यूट्यूब फैमिली को इतना ही पैसा मिला जितना इस बंदे के पास है। तो गाइज मेरे चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक ज़रूर करना। और गाइज चलिए अब देखते हैं। तो गाइज ये बंदा कूद चुका है पानी में आईफोन की अनबॉक्सिंग करने के लिए, जो कि आप और मैं बहुत ही एक्साइटेड है देखने के लिए। तो गाइज आईफोन एकदम ऐसा क्या ऐसे ही तो कि थोड़ा इसका रेपर भीग चुका है और अब तो ये बॉक्स तो ख़राब ही होगा, लेकिन आईफोन तो आईफोन ही है। तो गाइज अभी आईफोन चालू हुआ और हेलो लिखा है। और गाइज आप कमेंट में बताना ये अनबॉक्सिंग कैसी लगी और वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना।